हे बिल्डर लोग, की हालचाल, सत श्री अकाल, नमस्कार, सलाम, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अ न्यू गेम प्ले वीडियो। तो गाइस, आज की वीडियो में खेलने जा रहे हैं द रेजिडेंट ईविल 8। तो गाइस, आप सोच रहे होंगे कि मैंने ये गन क्यों हाथ में पकड़ा था। गेम ही कुछ ऐसा है, इतना हॉरर गेम है, पता चला पीछे से कोई ज़ॉम्बी आए तो मैं अपनी गन लेके उसको पार्ट से हेडशॉट मार सकता हूँ। एनीवेज, गेम की तरफ बढ़ते हैं एंड गेम में मिलते हैं। Alright guys, तो गेम की तरफ यहाँ पर आ चुके हैं एंड यहाँ पर पहले हमको एक बुक दिखाई दे रही है। With her mother to pick berries for her father, who was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Okay, कुछ तो अलग सीन है अभी। The rascal broke free from mother's grasp and vanished into the trees. लेकिन गेम बहुत अलग है, देखते हैं, बहुत मजा आने वाला है। The girl ran on over vine and under branch and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Okay, यहाँ पर एक bat type बंदा है। He greeted her warmly and bit his own wing. And come, child, quench your thirst, he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. But हाँ, ये थोड़ी बहुत गड़बड़ लग रही है मेरे को, बिकॉज ये गेम से तो अलग ही है, क्योंकि गेम में कुछ अलग है, ये कुछ अलग है। देखते हैं अभी क्या सीन रहेगा। Then a dark weaver appeared, okay. And with a click of his fingers, crafted mist into a beautiful dress. Come, child, warm yourself, he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Boat life mil gayi hai and yahan par ek fish bhi aa gayi hai. Then the fish king appeared and offered one of his many fins. Come, child, eat your fill. So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden trailer type चल रहा है। मैं कोई आईडिया नहीं आ रहा। As the girl approached and snatched what she thought was another gift. Okay, ये gift नहीं है। The horse ये सब कुछ भयंकर होते जा रहे हैं। अभी तक तो ये creatures अच्छे लग रहे थे, लेकिन अब ये इस लड़की को शायद से खाने आ रहे हैं। Okay. Suddenly, a witch appeared, dark yet regal. Nice. Okay. Gifts we gave, but okay guys, मैं भी सोचूं कुछ तो गड़बड़ है। दरअसल बात ऐसी है कि ये एक स्टोरी सुना रही थी एक माँ अपनी बेटी को। मैं भी सोचूं कुछ तो इस गेम में गड़बड़ हो रही है। खैर चलो ठीक है, सह लेंगे थोड़ा सा। एंड हाँ, What is so, with the creepy story? She's only 6 months old. Woman at the store said it was traditional. A local tale. Okay. Besides, Rose doesn't seem to mind. Because she doesn't understand it. Thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember? There's nothing wrong with my memory. Oh, badak gayi bhai ye to. You're just being paranoid. It's not... Never mind. Okay. I'm sorry. But I'm not paranoid. I'm just cautious. Then, go cautiously take your daughter to bed. Okay, हमको एक काम दिया गया है कि जो हमारी ये एक बेटी है एंड ये हमारी बेटी है एंड ये हमारी वाइफ मिया है एंड हमको इसको ऊपर बेड पे ले जाना है। इसकी ये ऑलरेडी सो चुकी है, इसकी माँ इसको एक भयंकर स्टोरी सुना रही थी एंड ये बस 6 महीने की है। एंड खैर छोड़ो, ये बंदा इसके साथ यही बोल रहा था कि तुम इसको अरे कुछ नहीं बोला। I'll put her down. Okay, ये बंदा इसको यही बोल रहा था कि ये बस 6 महीने की है एंड तुम इसको इतनी क्रीपी एंड खतरनाक। अरे यार ये उड़ गई भाई। Like सो जा भाई, सो जा, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये बोल रहा था इसको कि ये इतनी खतरनाक स्टोरी है एंड ये बस 6 महीने की है, तो कुछ तो गलत सीन है। तो ओके, यहाँ पर हम इसके कमरे तक पहुँच गए हैं। ओके चलो गाइज, इसको इसके कमरे में, यहाँ पर इसका छोटा बेड है, यहीं पे इसको रखना है। भाई कितनी क्यूट है भाई ये, कसम से भाई, देखो तो कितनी क्यूट है ये। I'll be right downstairs. Okay. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you.
ऑलराइट, तो हमने इसको यहाँ पर सुला दिया है, सुला दी मतलब यहाँ पर बेड पे रख दिया है, एंड हमको शायद से अभी नीचे की तरफ जाना है। बाकी हमारा घर भी बहुत ही अच्छा है, मतलब ज़्यादा भी ना ही हम ज़्यादा अमीर है यहाँ पे एंड ना ही ज़्यादा गरीब। ओके, ये तो एक स्टोर रूम है भाई। चलो भाई, यहाँ पर हमारा कोई भी काम नहीं है एंड बाकी ठीक ठाक सा घर है यहाँ पर। एंड देखते हैं अभी नीचे चलते हैं एंड देखते हैं वहाँ पर क्या सीन है। ओके, तो नीचे की तरफ चलते हैं यहाँ पर। ऑलराइट, पता नहीं वो इनकी इसकी। ओके, यहाँ पे है वो, खाना लगा रही थी हमारे लिए एंड अभी शायद से हमको खाना खाना है। That smells good. What's that? Oh, hands off, mister. It's chorba de legum. It's a local recipe. Okay. Wow, you've gone full native. भड़क जाती है थोड़ी छोटी छोटी सी बातों पे। Okay, तो But if you're going to keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying. कुछ तो बात हुई है। Finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know? Well, at least we're all together. You, me, Rose. It's कुछ तो बात हुई है इन दोनों के बीच में जो Seriously, think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. कुछ तो पहले बहुत ज्यादा गलत सीन हुआ था गाइस। Oh wait. Wait guys, ये क्या था? Mia, get Wait. down. भाई लाइट चली गई। Wait. Mia. भाई इसको गोलियां मारा है कोई खतरनाक अंदाज में। Wait, भाई shit. ये क्या हो रहा है भाई? भाई साहब। Guys, ये तो पूरा घर पे आके एनकाउंटर कर दिया है इसका। And भाई Mia. Oh god. ये कोई तो आ रहा है आगे से। आगे से कोई तो आ रहा है। शिट भाई, शिट। क्रिस, व्हाट द हेल? वेट। सॉरी इधर। नो। नो व्हाट? भाई यार क्या कर? व्हाट? व्हाई? वेट। हमको पूरी चारों तरफ से घेर लिया गया है एंड मुझे लग रहा है ये जो ये बंदा है इसको ये इससे पहले भी जानता है एंड खामखामे मेरे को ये समझ नहीं आ रहा कि इसकी बीवी को क्यों मारा गया है। Go move. एंड हमको भी यहाँ पर धक्का दिया जा रहा है। लेट, वेट भाई, वेट। रोज, द हेल यू डूइंग विद माय डॉटर? इसकी बेटी भी ले ली है, जो कि सिर्फ 6 महीने की है। इथन, नो। वेट। भाई यार कितने जालिम बंदे हैं। ये समझ नहीं आ रहा कि कितने जालिम बंदे यहाँ पर। 6 महीने की बच्ची है एंड इसको भी ले लिया, बीवी को भी मार दिया एंड इसको भी यहाँ पर घसीट के पता नहीं कहाँ ले जा रहे हैं। यार कितनी डरावनी गेम है, मेरी तो पहले ही यार मैं तो पूरा डर गया हूँ अभी। एंड अभी कुछ कॉल आ रही है, मेरे को ये समझ नहीं। वेट, वेट, शायद से कोई सपना है क्योंकि अभी अभी हमारे आंखों के सामने इसको मार दिया है। No problem. बाकी इन क्या नाम था इसका, क्रिस ने, तो ये शायद से एक सपना ही होगा। She'll see us next week. Hey now. कुछ तो बात हुई थी के बीच में, मतलब 3 साल पहले कभी, एंड वो कुछ खतरनाक सीन हुआ था इनके बीच में जिसकी वजह से इनके आपस में झगड़ा होता है। Well then what are you worried about? Look, she's gonna be fine. I just know it. What else matters? We matter, Ethan. You matter. You just Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me? Come on, talk to me. Damn it. इसको अभी कुछ कॉल आई है एंड ये भाई गुस्सा होके चली गई यहां से। पता नहीं क्या सीन हो रहा है ये भाई, मेरे को बहुत डर लग रहा है भाई। आंखों के सामने इसकी बीवी को मार दिया है एंड अभी इसको होश आ गया है एंड ये अभी उठने का ट्राई कर रहा है। जीसस। ओके, वेट, यहाँ पर कुछ तो गलत सीन हुआ है यहाँ पे, बिकॉज़ About damn time. Wait. What
Red. Is the package safe? What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose? Who is this? This is a secure channel. You are not authorized. Fuck. Bye. कुछ तो गलत सीन है. वेट गाइस, आपने कुछ नोटिस किया? हम एक पता नहीं एक सुनसान सी जगह पे आ गए हैं जहाँ पे बहुत सारी बर्फ है एंड यहाँ पर ये लेटा हुआ है. मतलब इसका ये क्या है भाई? ये हमारी गाड़ी है जिसको जिसमें हमको ले जाया जा रहा था एंड मुझे लग रहा है कि हमारा एक्सीडेंट हुआ है. यहाँ से शायद से नीचे गाड़ी गिरी है एंड हमारा बुरी तरीके से एक्सीडेंट हुआ है. एंड एक्सीडेंट हुआ भी तो कहाँ, यहाँ पर चारों तरफ बर्फ है एंड ये काफ़ी ज़्यादा सुनसान जगह है. बाकी अभी देखते हैं ये क्या है. मिशन ऑब्जेक्टिव एलिमिनेट टारगेट रिकवर बॉडी. तो इनका जो ये मिशन था वो खतरनाक था. जो हमारी जो बीवी थी उसको मारना था एंड सिक्योर रोजमेरी. रोजमेरी वो है जो हमारी बेटी है एंड इथन विंटर्स हमारा अपना कैरेक्टर है. तो इन दोनों को बचाना था, मतलब इन दोनों को मारना नहीं था, इनको वहाँ पे ले जाना था पता नहीं कहाँ एंड उसको मारना था जो इसकी बीवी है. ओके, तो ये इनका मिशन था. बट अनफॉर्चुनेटली इनका मिशन भी खतरनाक अंदाज में फेल हो गया है. बाकी यहाँ पर गाड़ी के नीचे भी कुछ भी नहीं है एंड मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर कोई ज़िंदा बचा भी होगा. सिर्फ खाली हम जिंदा बचे हैं एंड देखते हैं अंदर भी कोई गाड़ी के नहीं है. गाड़ी भी बिल्कुल ख़तरनाक अंदाज में पलट चुकी है एंड अभी शायद से हमको यहाँ से आगे जाना है ताकि हमें कोई मदद मिले. एंड बाकी यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बर्फ़ पड़ी है एंड हमारा जो कैरेक्टर है उस पर भी थोड़ी बहुत चोटें लगी हुई है. बाकी ये बहुत ही ज़्यादा डरावनी प्लेस है. तो देखते आगे क्या सीन रहेगा. ओके, ये बहुत ही ज़्यादा धीरे धीरे चल रहा है. शायद से इसके पैर में चोट लगी हुई है. चलते हैं आगे आगे. वेट, कुछ तो आवाज़ें आ रही है यहाँ से. कुछ तो आवाज़ें आ रही है यहाँ से. कोई तो हमारे पीछे से निकला शायद से. चलो गाइस कोई बात नहीं, हमको यहाँ से शायद निकलना है. ओके, शेट भाई, पहले ही हमारा हाथ कट चुका है थोड़ा बहुत यहाँ पर फेंस से लगा है. लेकिन कोई बात नहीं, हम यहाँ से निकल लेते हैं. लेकिन एक सेकेंड, ये क्या है? ये तो कुछ अलग ही है. चलो गाइस देखते हैं अभी हमको आगे चलना है अभी एंड देख. वेट, ये सब क्या है भाई? ये सब क्या है गाइस? ये तो काले काले कौवे है शायद से एंड ये यहाँ पर मरे हुए हैं. देखो तो गाइस कितने सारे कौवे यहाँ पर मरे पड़े हैं. मेरे को ये समझ नहीं आ रहा कि यहाँ पे क्या सीन हुआ है. बाकी देखो तो कितने सारे कौवे मरे पड़े हैं. खैर अभी यहाँ से निकलते हैं. वो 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 हेड भाई, डरने की कोई बात नहीं है. ये एक कौवा यहाँ पर जिंदा पड़ा था, यही बस उछल रहा है अभी. बाकी अगर हम यहाँ पे ध्यान देंगे तो बहुत ही सारी यहाँ बहुत सारे कौवे यहाँ पर मरे पड़े हैं. हम तो फिलहाल के लिए मदद के लिए जा रहे हैं यहाँ पे एंड जल्दी से यहाँ पर हम आगे चलते हैं. वेट, आगे से कुछ तो गया, आगे से कुछ गया गाइज. ये बात तो पक्की है कुछ आगे से बहुत ही घटिया सा बंदा यहाँ से चला है. खैर अभी देखते हैं क्या हमारा कोई मदद यहाँ पर कर सकता है कोई बंदा. फिलहाल के लिए मैं तो बहुत ही ज़्यादा आगे आ चुका हूँ एंड यहाँ पर फाइनली हमको एक कमरा, ये मकान तो मिल गया. लेकिन एक सेकेंड, वेट, यहाँ पे है ही नहीं कुछ एंड यहाँ पर एक यहाँ पर एक रस्सी है लेकिन ये अभी हमारे किसी भी काम के नहीं है. एंड थोड़े बहुत यहाँ पर आलू पड़े हैं जो कि सड़ चुके हैं. बाकी अभी देखते हैं यहाँ पर इसमें पानी आ रहा है या नहीं. वेट, पानी भी यहाँ पर नहीं आ रहा है. पता नहीं क्या सीन हुआ है यहाँ पर. एंड अभी बाकी यहाँ पे भी थोड़े बहुत आलू पड़े हुए हैं जो कि सड़ चुके हैं. बाकी यहाँ पर एक बेड है. ओके, कोई बात नहीं, ये हमारे हाथ से यहाँ से गिरा है थोड़ा बहुत कुछ. तो अभी देखते हैं आगे. यहाँ पर एक अलमारी है, इसको खोल लेते हैं. देखते हैं इसके अंदर कुछ तो मिलेगा.
वेट, यहाँ पर भी खास कुछ नहीं है, तो देखते अभी क्या पता कहीं से हमको कुछ अच्छा सा मिल जाए। यहाँ पे भी कुछ नहीं है। वेट गाइस, ये भी एकदम खाली खाली सा कमरा है एंड यहाँ पर बिल्कुल भी कुछ नहीं है। अभी शायद से यहाँ से ओके यहाँ पर नीचे जाने का रास्ता है एंड भाई जल्दी से यहाँ से नीचे चलते हैं, क्या पता नीचे कोई बंदा हो एंड वो हमारी मदद कर सके। हमें वापस घर जाना है एंड हमने अपनी बेटी को भी खो दिया है। ओके ये यहाँ से नीचे गिरा तो उसको भी यहाँ पर हमको बचाना है। ये भी पता नहीं है कि हमारी बेटी कहाँ पर है। और राइट, तो यहाँ पर थोड़ा बहुत खून पड़ा हुआ है, खून। वेट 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 वेट, कोई बात नहीं गाइज, एक चूहा है, चूहा है तो कोई बात नहीं, चूहा है। वेट, ओह शिट शिट भाई, ऊपर तो कुछ गलत सीन हो रहा है, कुछ तो ऊपर गलत सीन हुआ, ऊपर कुछ गलत सीन हुआ गाइज, हमको जल्दी से ऊपर जाना होगा, ऊपर कुछ तो गलत सीन हुआ गाइज, ऊपर की तरफ चलते हम। भाई ये भी नीचे गिरा है, ये अभी ऊपर था एंड ये भी नीचे गिरा है, पता नहीं क्या सीन हुआ है ऊपर। वेट ओके, तो ये यहाँ पर नीचे गिरा हुआ पड़ा है एंड शायद से हमको यहाँ से नीचे की तरफ जाना है एंड यहाँ से बाहर निकलना है। लेकिन यहाँ पर देखो गाइस कितना सारा ब्लड पड़ा है, समझ नहीं आ रहा कि यहाँ पर हुआ क्या है असल में। एंड फाइनली यहाँ पर थोड़ी बहुत सुबह भी हो चुकी है एंड थोड़ा बहुत लाइट भी पड़ चुकी है यहाँ पे। ओके तो यहाँ पर कुछ तो गलत सीन हुआ है, यहाँ से ये सब कुछ टूटा पड़ा है, यहाँ से किसी को ले जाया गया है शायद से, ये शायद पूरा पता नहीं है मेरे को। फिलहाल देखते हैं ऊपर, यहाँ से भी एंट्री हमारी ब्लॉक कर दी गई है एंड यहाँ से शायद से हमको वापस निकलना है। चलो गाइज यहाँ से हम लोग निकलते हैं एंड देखते हैं हम कहाँ तक पहुँचते हैं। बाकी यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ है, समझ नहीं आ रहा है क्या सीन है, बट हाँ कुछ तो बहुत ही ज़्यादा गलत सीन हो रहा है। जल्दी से हम ऊपर की तरफ चलते हैं एंड एक सेकेंड, एक सेकेंड गाइज, ये तो काफ़ी बड़ा गांव है कुछ एंड हाँ ये गांव टाइप ही लग रहा है मेरे को। एंड ये देखो भाई कितना बड़ा कासल यहाँ पे है। बाकी हमको अब मदद तो मिलेगी, यहाँ पे कोई बंदा तो होगा जो हमारी मदद कर सके एंड हमको अपनी बेटी भी ढूंढनी है, तो जल्दी से नीचे की तरफ चलते हैं एंड देखते हैं क्या हमारी मदद कोई कर पाएगा या नहीं। ओके ऑलराइट, यहाँ पर मैं नीचे आ गया हूँ एंड एक सेकेंड, यहाँ पर एक घोड़ा पड़ा है जो कि बहुत ही ज़्यादा बुरी हालत में है एंड शायद ये मर चुका है। भाई यहाँ पर कुछ तो गलत सीन हुआ है एंड हाँ चलो यहाँ से शायद से हमको अंदर जाना है। Wait, यहाँ पर कुछ तो गलत सीन हुआ है, मैं पहले भी बोल चुका हूँ, यहाँ पर ये खाना पड़ा है जो कि ताज़ा ताज़ा ही है, लेकिन यहाँ पर ये भी टूटा हुआ है एंड थोड़ा बहुत सामान यहाँ पर बिखरा हुआ है। एंड देखो गाइज यहाँ पर दीवार पे भी कुछ तो अलग सीन हुआ है। एंड वेट गाइज, आप देखो यहाँ पे कुछ तो गलत सीन हुआ है भाई, यहाँ पर देखो तो कितना ब्लड पड़ा है एंड भाई यहाँ से भी ये सोफ़ा भी टूटा पड़ा है। फिलहाल देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे तो हमको कुछ नहीं मिल रहा, बाकी देखते यहाँ से निकलते हैं। वेट, आगे से किसी को तो लिया गया है भाई, कसम से भाई किसी को लिया गया है आगे। खैर हम यहाँ से देखते हैं, यहाँ पे कुछ तो मिलेगा शायद। वो आगे से फिर से कुछ गया भाई, मैं अभी बहुत ज़्यादा डर रहा हूँ भाई, कसम से डर रहा हूँ मैं भाई अभी। चलो भाई अभी यहाँ से देखते हैं, क्या पता कोई बंदा मिले हमको जो कि अभी यहाँ पे हो एंड हमारी मदद कर सके। ओके यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ भी पड़ी हुई है तो हम आराम आराम से चल पा रहे हैं, बिकॉज तेज़ तो हम वैसे भी चल नहीं सकते। लेकिन ये चेक करो आप, यहाँ पर भी पूरा तबाह हो चुका है ये घर भी, पता नहीं क्या दिक्कत है इस गांव में। तो चलते अभी आगे की तरफ, ये समझ नहीं आ रहा कि दिक्कत क्या है। वेट, आगे एक गाड़ी है, क्या पता हमको मदद मिल सके। लेकिन एक सेकेंड,
ये तो ये इसका भी एक्सीडेंट हुआ है यहाँ पे, एंड ये भी कुछ सामान लेके जा रही थी एंड ये भी पलट चुकी है, एंड इसमें भी कोई बंदा है नहीं। यार हमारी कितनी बुरी किस्मत है भाई, कोई भी बंदा नहीं मिल रहा हमको जो कि हमारी मदद कर सके। फिलहाल के लिए यहाँ पर एक ट्रैक्टर है, लेकिन एक सेकेंड भाई साहब देखो तो गाइस, ये कुछ बकरियाँ यहाँ पे एंड इनका सर कटा हुआ है एंड यहाँ पर लटका हुआ है। ये समझ नहीं आ रहा कि ये क्या दिक्कत है, एंड बाकी ये ट्रैक्टर है। फिलहाल के लिए इसको भी छोड़ देते हैं यहाँ पे एंड हम आगे की तरफ चलते हैं। एक सेकेंड वेट गाइस, आगे कुछ तो है, आगे आग आग जल रही है, क्या पता वहाँ पे कोई बंदा हो जो हमारी मदद कर सके। देखते हैं, हम आगे अंदर चलते हैं एंड देखते हैं क्या होगा यहाँ पे अंदर से, तो शायद हमको कोई बंदा तो मिलेगा यहाँ पे। ऑलराइट, तो हमको एक चाकू मिल चुका है जिसको हम मतलब अगर कोई आए तो उसको आराम से ठिकाने लगा सकते हैं। फिलहाल के लिए यहाँ पर तो ये घर फिलहाल ठीक लग रहा है, यहाँ पर शायद से कोई दिक्कत नहीं है, एंड इसको हम खोलते हैं, देखते हैं अंदर क्या है। मेरे को तो समझ नहीं आ रहा कि यहाँ पर सारे वो भाई क्या हो रहा है। ओके, ये बंदा यहाँ पर है। वेट, ये क्या आवाज़ें आ रही है, भाई ये क्या आवाज़ें आ रही है, मुझे कुछ गड़बड़ लग रही है, बहुत ज़्यादा गड़बड़ लग रही है भाई, कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो बहुत ही ज़्यादा गलत होने वाला है। They're coming. भाई कौन आ रहा है? What the hell was that? ये बोल रहा है कि they are coming, भाई कौन आ रहा है? ये समझ नहीं आ रहा मेरे को, भाई आवाज़ें तो बहुत ही ज़्यादा गलत आ रही है, एंड ओके, ये हमको एक गन दे रहा है, इसका मतलब कुछ तो गलत सीन है, हमको अपना गन लेना पड़ेगा, लेकिन है क्या भाई, मेरे को ये समझ नहीं आ रहा, ये है क्या भाई साहब। ओके, इसने फायर भी कर दिया है, लेकिन एक सेकंड, कुछ तो गलत सीन है। वेट वेट गाइस, शिट भाई, इसको किसी ने तो ऊपर खींच दिया है, भाई ये समझ नहीं आ रहा कि ये क्या हो रहा है, कसम से भाई ये समझ नहीं आ रहा। वेट, शिट शिट भाई, किसी जानवर ने हमारा पैर पकड़ लिया है एंड हमको नीचे घसीट लिया है। वेट, वो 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 भाई कुछ तो गलत सीन है भाई यहाँ पर। वेट, देयर्स मोर, भाई साहब कुछ तो बहुत ही ज़्यादा गलत सीन हुआ है यहाँ पे। अब देखो तो यहाँ पर ये बंदा भी मरा पड़ा है, ये भी एंड काफ़ी सारे बंदे अंदर भी मरे पड़े हैं, शायद से कुछ तो गांव में अलग सीन हो रहा है जिसकी वजह से सभी लोग मर रहे हैं अभी। एंड ये भी देखो, ये बंदा भी गंदी तरीके से मर चुका है। मेरे को ये समझ नहीं आ रहा कि हमको एक जानवर ने पकड़ा था, वो तो शुक्र है कि हम बच चुके हैं, ये समझ नहीं आ रहा कि ये सीन हो क्या रहा है। वेट, और एक लाश यहाँ पर आ चुकी है, एंड क्या मैं गलत हूँ या सही हूँ, आगे शायद से एक मॉन्स्टर है एंड शायद से दूर हो जा। शिट भाई, ये कौन है भाई, कितना भाई उंगलियां काट दी हमारी यहाँ पे, कितना अजीब जानवर है वो भाई यार। शिट भाई, दोनों उंगलियां यहाँ पर कट चुकी है हमारी, एंड भाई ये क्या ही अजीब सा जानवर है भाई, पीछे हो जा भाई, हमारे पास गन थी हमारे पास, अपना गन निकालना पड़ेगा भाई पीछे हो जा यार, खामखाम है यार भाई, पीछे हो जा भाई। शेट यार, रिलोड करना भूल गया मैं, पीछे हो जा भाई यार। पीछे हो जा, तेरी भैंस के टांग। ऑलराइट, तो ये यहाँ पे मर चुका है भाई, कितना गंदा जानवर था ये, एंड भाई मुझे लग रहा है कि इन्हीं जानवरों ने यहाँ पर अटैक कर दिया है इन गांव वालों पे, एंड भाई सब कुछ खत्म हो गया है यहाँ पे, सभी लोग मर चुके हैं। ये समझ नहीं आ रहा कि ये सीन हुआ क्या है, बाकी सब भाई देखो तो कितना गलत सीन हुआ है यहाँ पे, एंड भाई शायद से हमको वो
भाई जो बुढ़ा चाचा था यहाँ पे जिंदा हुआ, उसका शायद से शॉटगन मिल सकता है हमको, लेकिन यहाँ पर वो शॉटगन भी नहीं है। क्या पता अंदर उसने गन दी थी हमको, गन भी नहीं है भाई। ऑलराइट, हमको एक बोल्ट कटर मिल चुका है जिससे हम शायद से आगे वाला जो एक गेट है इसको खोल सकते हैं। ऑलराइट, तो इसको हम शायद से इसके साथ खोल सकते हैं। ऑलराइट, तो अभी इसको भी खोल लेते हैं। एंड भाई देखो तो मैं तो पूरा शॉक में रह गया हूँ कि भाई कैसे कैसे जानवर है यहाँ पे। ऑलराइट, तो हम शायद से दूसरी साइड आ चुके हैं विलेज के। एंड भाई देखो, ओ वेट भाई, किसी को तो घसीट के अंदर लिया गया है। ये समझ नहीं आ रहा कि भाई मैं तो बहुत ही ज़्यादा डर रहा हूँ भाई अंदर जाने से। वेट, यहाँ पर एक रेडियो चल रहा है, रेडियो चल रहा है भाई, रेडियो चल रहा है। डरने की कोई बात नहीं है, इसको बंद कर लेते हैं। ओके भाई साहब, भाई शायद से हमको इससे अपना दरवाज़ा जो है उसको बंद करना पड़ेगा, शायद वो अब अंदर आ नहीं सकते। मुझे ये नहीं समझ आ रहा है। वो शेट भाई, अभी इसको भी अभी टूटना था क्या यार। चलो भाई ओके, यहाँ पर कुछ तो है, केमिकल फ्लूइड मिल चुका है हमको। एंड शायद से यहाँ पर वो भाई पीछे हो जा तेरी भैंस के साथ। भाई हमको थोड़ी बहुत एमो मिल चुकी है, वो तो शुक्र है, लेकिन गाइस गड़बड़ भी हो चुकी। एक सेकेंड भाई, ये एक डेड बॉडी है जो ऊपर से गिरी है। वेट भाई, हम तो पूरी गंदी तरीके से फंस गए शायद। वेट, यहाँ से कोई बंदा तो आ रहा है। पीछे हो जा भाई, पीछे हो जा। अबे तू क्या कर रहा है भाई, रिलोड करना पड़ेगा। वो गंदी तरीके से हम फंस गए हैं यहाँ पे भाई। ऊपर भी नहीं है, ऊपर नहीं है यहाँ पे। तेरी भैंस की टक, बाहर निकल भाई, पीछे हो जाओ यार, पीछे हो जाओ भाई। यार कितने गंदे जानवर है ये भाई, यहाँ से कोई तो आ रहा है भाई। देखो तो पूरा तोड़ रहे हैं यहाँ पे सब कुछ। तेरी भैंस की टक, बाहर निकल, पीछे हो जा भाई, ये अंदर आ चुका है। पीछे हो जा भाई, इसने मेरे को फिर से पकड़ लिया भाई। पीछे हो जा भाई, मैं क्या कर रहा हूँ। रिलोड कर लेते हैं, पीछे हो जा। ऑलराइट, अबे नहीं मरा है। ऑलराइट, तो ये यहाँ पर मर चुका है, लेकिन भाई बाकी सबका क्या, यहाँ पर हमारे पास ओनली एक गोली बची है। एक सेकेंड भाई, सब कुछ शांत हो गया है। शायद से वो डर गए हैं क्योंकि हमने इसके इनके एक और मॉन्स्टर को मार दिया है गाइज। लेकिन एक सेकेंड, हम एक सेकेंड, सर्वाइवर्स, एक सेकेंड, इसका मतलब है कि कोई और भी इस गांव में जिंदा बचा है। एंड यहां पर किसी लेडी ने तो यहां पर स्पीकर पे बोला है, रेडियो पे बोला है कि जो भी बंदा जिंदा बचा है वो लुइजियाज हाउस पे आ जाओ। इसका मतलब हमको कोई लुइजियाज हाउस ढूंढना है जहां पे हम सेफ रह सकते हैं एंड इनसे बच सकते हैं। फिलहाल मैं बाहर की तरफ जाऊँगा, लेकिन हाँ हमारे पास कोई भी गोली नहीं है, अभी एक ही गोली बची हुई है। लेकिन हाँ एक सेकेंड, ये बात तो है कि वो अभी फ़िलहाल के लिए भाग गए हैं क्योंकि हमने उनके एक बंदे को यहाँ पर ठिकाने लगा दिया है। फिलहाल यहाँ पे तो कोई भी नहीं है। वेट एक सेकेंड भाई साहब, देखो तो ये यहाँ पे बैठे हुए है भाई। ये समझ नहीं आ रहा कि ये यहाँ पे क्यों बैठे हुए हैं। लेकिन हाँ एक बात तो है कि ये हमसे डर रहे हैं, हम इनको तोड़ भी सकते हैं एंड यहाँ से हमको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा। लेकिन हाँ एक बात तो है कि ये हमसे बहुत ज़्यादा डर रहे हैं भाई, यहाँ से आ गए, ये पीछे आ गए। ऑल राइट, हमको एक शॉर्ट गन मिल गई है, गन पाउडर भी मिल गई है थोड़ी बहुत, हैंडगन की एमओ भी मिल गई है यहाँ पे एंड और थोड़ी बहुत गन पाउडर मिल गई है। लेकिन हाँ एक बात तो है
कि हम इसको इस वाले गन को लेते हैं, अभी इसको रिलोड करते हैं। लेकिन हाँ एक बात तो है भाई, ये अंदर आ चुके हैं भाई। पीछे हो जा, पीछे हो जा भाई, पड़ेगी तेरी भाई, गंदी पड़ेगी। पीछे हो जा, पीछे हो जा, पीछे। पीछे हो जा। ऑलराइट, ये मर गया है, लेकिन हमारे पास अभी बस शॉटगन की दो गोलियां बची है। एंड भाई हम अभी क्या ही करें। पीछे हो जा भाई, पीछे हो जा, पीछे हो जा, पीछे हो जा भाई। यार भाई हमको चाकू पकड़ना होगा, बिकॉज हमारे पास कोई भी गोली नहीं है अभी। पीछे हो जा भाई, पीछे हो जा भाई, पीछे हो जा, मर जा भाई, मर जा भाई, पीछे हो जा। यार कितना गंदा जानवर है ये। शिट भाई, इसने हमको मार दिया है। लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ी बहुत गेम समझ आ चुकी है। एंड अभी हम इस बार तो इनको पक्का मारेंगे, वो बात तो है, हम इनको पक्का मारेंगे अभी। ऑलराइट, तो हम हमारी गेम फिर से यहाँ से शुरू हो चुकी है। बाकी अभी हम थोड़ा बहुत समझ चुके हैं कि क्या करना है। फिलहाल के लिए हमको सीधा अंदर जाना है एंड वहाँ पे थोड़ी बहुत एमो मिल गई, मिल जाएगी हमको। फिलहाल हमारे पास कोई भी गोली नहीं है, जल्दी जल्दी से अंदर जाते हैं। इनको इसको खोलते हैं भाई। चलो हर्ब मिल गई है यहाँ पर, ये बंदे ऊपर चढ़े हुए हैं, जल्दी से हम कुछ। ऑलराइट, हम अपना शॉटगन भी उठा लेते हैं। हैंडगन एमओ कहाँ पे थी भाई? हाँ इसको हम बंद कर सकते हैं, ये भूल गए थे हम, हमने इसको बंद कर दिया है। एंड अभी शायद से हम थोड़ा बहुत सेफ है। हैंडगन एमओ मिल गई है थोड़ी बहुत हमको, एंड यहाँ पर भी थोड़ा बहुत कुछ मिल गया है हमको फिलहाल। ऑलराइट, तो पिस्टल ले लेते हैं अभी एंड थोड़ा बहुत रिलोड कर लेते हैं, बिकॉज ये बंदे भाई बहुत ही घटिया है भाई, घटिया है भाई ये। यहाँ से हम नीचे जा सकते हैं। ओके, थोड़ा बहुत कुछ रस्टेड स्ट्रैप मिल गया है हमको भाई। ये क्या कर रहे हैं, पीछे चल। हमको शायद से यहाँ से ऊपर जाना है। चलो भाई यहाँ से शायद से हमको अंदर जाना है, जाना पड़ेगा भाई अंदर शायद। और राइट, हैंड गन एमो मिल गई है थोड़ी, एंड ऊपर चलते हैं हम अभी। भाई यहाँ से शायद से हम, भाई ये ऊपर आ रहा है, तेरी भैंस की टंग, चल निकल निकल भाई, तू तू भी निकल भाई, नीचे उतर, तू भी निकल भाई। गोलियां हमारे पास बहुत ज़्यादा कम है, प्रॉब्लम हो रही है भाई। तू निकल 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 भाई निकल भाई। क्या हम हील कर सकते हैं? हील करने के लिए शायद से भाई केमिकल, क्या हम हील कर सकते हैं भाई? हील करने के लिए हमारे पास ये सब सामान है होना चाहिए, लेकिन हमारे पास बस यही है। इसका मतलब है हम हील भी नहीं कर सकते। नहीं कर सकते हैं भाई, कर सकते हैं। ऑलराइट, हील कर लिया है हमने एंड शॉटगन की थोड़ी बहुत एमो मिल चुकी है हमको। एंड एक सेकेंड, हर्ब में मिल गया है एक। हाँ एक सेकेंड, ये चीज़ तो है कि हम इसको फोड़ के इन लोग को फोड़ सकते हैं भाई। पीछे हो जा भाई, पीछे हो जा, आ जा भाई आ जा, चल आ जा, चल ठीक है आ जा आ जा आ जा आ जा आ जा भाई आ जा। एक और को बुला ले, सबको मारेंगे। ये लो भाई, ये लो, निकलो भाई निकलो, ये दिमाग है भाई अपन का। अबे भाई तू कहाँ से आ गया? वेट वेट भाई, पीछे हो जा, पीछे हो जा, पीछे हो जा। ऑलराइट, हम गन को ले लेते हैं अभी, शॉट गन को। पीछे हो जा, तू भी हो जा भाई। भाई पीछे हो जा,
भाई यार इसको चक्कू से मारेंगे। चल भाई निकल निकल तू निकल भाई भाई इसको रिलोड कर लेते हैं। पीछे हो जा वेट भाई ये कौन आ गया बाहर से कोई तो गंदा बंदा भाई इनका शायद से बॉस आ चुका है बाहर से। हेड इसको मारते हैं भाई भाई पीछे पीछे हो जा तू भाई गंदा है भाई ये बहुत भाई भाई तू भाई पीछे निकल भाई ये ले भाई शिट भाई अब तो गंदा मारेंगे हम भाई हमारे पास कुछ भी नहीं है अभी कोई भी गोली नहीं है भाई कसम से भाई वेट भाई भाई हम तो गंदी तरीके से फंस गए हैं भाई यार हील कर सकते हैं क्या हम और राइट तो हील कर सकते हैं हम अभी बट हमको शायद यार हमारे पास कोई भी एमो नहीं है भाई एमो नहीं है यार एमो चाहिए भाई एमो चाहिए हम शायद से ओके हम शायद से थोड़ी बहुत गन्स बना सकते हैं ओके हमारे पास 15 गोलियां आ चुकी है भाई पीछे हो जा पीछे हो जा हैंड गन की थोड़ी बहुत एमो मिल गई है वेट भाई पीछे से कोई बंदा आया भाई यार शिट भाई वेट हमको कहीं पे तो घसीट के लिए जा रहा है ले जाया जा रहा है वेट ओके भाई सभी लोग यहाँ पर आ चुके हैं हमको मारने के लिए एंड ये भाई कितने सारे मॉन्स्टर है यहाँ पे ये समझ नहीं आ रहा देखो तो कितने सारे मॉन्स्टर है वेट भाई देखो तो इनका बॉस भी आ चुका है भाई मेरे को बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा कि अब क्या होगा भाई अब तो वही होगा भाई जो मंजूरे खुदा होगा भाई देखो तो कितना अजीब सा बॉस है इनका डरा रहा है भाई ये हमको भाई शिट भाई छोड़ दे हमको भाई छोड़ दे भाई सभी लोग बोल रहे हैं कि मार वेट भाई ये भाग गया वेट कुछ तो गलत हुआ एंड ये भाग गया शायद से ये इतना लल्लू है मेरे को ये पता नहीं चला भाई ये इतना लल्लू है भाग गया भाई पता नहीं ये हमसे डर के भाग आया या हमको एक और मौका दिया है वैसे हमारी उंगलियां भी यहाँ पर कट चुकी थी एंड अभी हमने इनके साथ अच्छी सा खासी फाइट की बाकी फिलहाल इन्होंने हमको छोड़ दिया है एंड अभी देखते हम क्या क्या कर सकते हैं। फिलहाल मैंने इस पे बैंडेज लगा दिया है फिलहाल के लिए थोड़ी टाइम के लिए तो रिलैक्स हो गई। वेट ये कौन है गाइस भाई ये नॉर्मल लग रही है मेरे को भाई ये भाई इसके पीछे चलते हैं भाई शायद ये मेरे को नॉर्मल लग रही है भाई नॉर्मल ही है शायद ये लेकिन ये इतनी आसानी से घूम कैसे रही है इस विलेज में। In life and in death, we give glory. Okay. Hello? ये अजीब बातें कर रही है। You shouldn't be out here. It's not safe. What the hell? Hey, can you hear me? Oh, भाई ये भी बहुत डरावनी है। The child's father. Child? Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here? Rose. भाई ये जानती है उसको। Yes. She is in great danger. Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness. What are you talking about? The monsters? Wait, भाई इसको ये पता है कि Harold's danger. They're coming. No. Wait. Where's Rose? Wait. Who's Mother Miranda? The bell tolls for us all. They're coming again. Wait. Rose is here? इतनी अजीब बुढ़ी है एंड हमको ये तो पता चल गया कि जो हमारी बेटी रोज़ है वो यही कहीं पे है एंड उसको यही इसी गांव में ले जाया गया है एंड ये भाई ये बुढ़ी कितनी अजीब है भाई कितनी अजीब अजीब सी बातें करती है एंड शायद से मदर जो इनकी कोई मदर मिरांडा है
जो कि इनको मतलब इनकी सेवक है, इनकी रानी है, एंड बाकी कासल अंदर है, एंड ये इसका बड़ा सा दरवाज़ा है, एंड शायद से रोज़ जो है वो इसी के अंदर है, एंड हमको इसके दरवाजे को खोल के हमारी बेटी रोज़ को बचाना होगा। फ़िलहाल के लिए हमको कुछ तो चाहिए होगा जो हमका हम यहाँ पे लगा सकते हैं एंड इस दरवाज़े को खोल सकते हैं। बाकी अभी ढूंढते हैं भाई इसको, शायद से यही कहीं पे होना चाहिए। फ़िलहाल ढूंढते हैं उसको, दो कुछ अलग से कीज़ टाइप चाहिए हमको जो हमको इस पे फिट करने हैं, एंड शायद से हम इस दरवाज़े को फिर खोल पाएंगे। बाकी यहाँ पर एक कमरा है, एंड देखते हैं शायद कुछ तो। ओके, हमको एक चीज़ यहाँ पर ऑलरेडी मिल गई है, एंड शायद से ये वो मदर मिरांडा है, शायद ये या ये पता नहीं है मेरे को कि कौन है, एंड ये इसकी पूजा वूजा यहाँ पे कर रहे हैं, एंड शायद से ये इनकी रक्षक भी है। ऑलराइट, तो हमको एक तो मिल गया है, एंड हमको दूसरा भी यहाँ पर ढूंढना पड़ेगा। ऑलराइट, अभी हमको वेट आगे से भाई, ये मॉन्स्टर फिर से आ गया भाई, मॉन्स्टर फिर से आ गया। कितने अजीब लोग हैं ये। फिलहाल इसको तोड़ते हैं, गन पाउडर मिली है थोड़ी बहुत हमको फिलहाल। ऑलराइट, हमको इनसे बच के जाना होगा। वेट भाई, इसने हमको देख लिया भाई, शिट भाई, हमको भागना पड़ेगा बिकॉज ये बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं ये भाई। भाई यार शिट भाई, ये बहुत सारे हैं, अभी आ रहे हैं भाई, ये बहुत सारे हैं, फिर से आ रहे हैं, एंड उस बुड्ढी ने ये हमको, ये इसको बंद कर लेते हैं फिलहाल के लिए। उस बुड्ढी ने हमको ये तो बोला था कि दे आर कमिंग अगेन, इसका मतलब था वो फिर से आ रहे हैं। बाकी यहाँ पर एक सेकेंड, यहाँ पर एक लैंड माइन है। ओके, लैंड माइन है, और कुछ है क्या? और राइट, हैंड गन है भाई, इसको मैं चप्पू से मारूँगा। पीछे निकल भाई, तू तेरी बहस की, पीछे निकल। इसको मैं चक्कू से मारूंगा भाई, चक्कू से मारेगा अपन इसको। आजा, तेरी बहस की टांग, आजा। और राइट, तो हमको थोड़ी बहुत चीज़ें तो, वेट भाई ये अंदर आ चुका है भाई, इसको मारते हैं। पीछे हो जा, रिलोड करना पड़ेगा, पीछे हो जा। और राइट भाई, इसने दरवाज़ा ही तोड़ दिया है, एंड भाई इसको मारते हैं अभी। और राइट, पीछे हो जा भाई, तेरे पैर के टांग पर, पीछे हो जा, निकल। निकल भाई, चलो। और राइट, ये भी यहाँ पर मर चुका है। ऑल राइट गाइस, तो इस वाले एपिसोड के लिए इतना ही रखते हैं क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा लंबा चला गया है। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, एंड अगर आपको नेक्स्ट एपिसोड चाहिए तो इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं 30 likes, तो जल्दी से 30 likes कंप्लीट कर दो, एंड हमारा नेक्स्ट वीडियो भी आ जाएगा। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।